नमस्कार दर्शक बंधु मु विकास शास्त्र दर्शन एक नूतन अध्याय आपन को स्वागत जनाऊँगी। दर्शक बंधु समय बदली किंतु आज विज्ञान जुगे बहु लोक अच्छा जो मैंने कि पुराणा कथा को विचार करने को केबे भी भूलती नहीं। आम समाज रे अनेक प्रकार विश्वास प्रचलित रही जहाद्वारा शुभ हेब कि अशुभ हेब ताहार पूर्वानुमान करा जायथाय। से मध्यरु गोटे होउची छिंक हसिबा। जितेबाला आम कौन कम घर बाहर को जाऊे जदि यही समय रे कहीं छिंकी दे थाए ताहले एहाकू अशुभ बोली विवेचना करा जाय थाए। कहा जाए जदि एहार अणदेखा करा जाए तेबे से दिन कार्य रे सफलता मिल न थाए किंबा कौनसी बड़ विपद सृष्टि होबार अनेक संभावना रही थाए। किंतु चिकित्सा विज्ञान रे यह एक साधारण कथा। थंडा किंबा अन्यान्य रोग हेतु जड़े व्यक्ति बारंबार छिंकती। प्रत्येक छिंक को अशुभ बोली कहवा भूल हेब। तेबे आज आम जानिबा केउं बारे केउं दिग को गला बेले छिंक शुभ अथवा अशुभ होता है। दर्शक बंधु जदि आपण आम चैनल प्रथम थर पर देखुंती ताले दयाकोरी आम चैनल को सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलंतु नहीं। पाखरे थिबा बेल आइकन को मध्य क्लिक करंतु जहाद्वारा आम वीडियो अपलोड कले आपण संगे संगे देखिपारे। तेबे आउ देरी कहीं आसंतु आरंभ करिबा आजिर एई सुंदर भिडियोटी। रविवार दिन पूर्व दिग को गमन काल रे जदि छिंक हुए ताहले सर्वशुभ होइथाय। पश्चिम दिग को गमन काले छिंक हेले बंधु योग होइथाय। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले सर्व मनस्कामना पूर्ण होइथाय। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले नाना अपवादर सूचना मिलिथाय। तेणु एही दिन दक्षिण दिग को यात्रा करिबा अनुचित। सोमवार दिन पूर्व दिग को गमन काले छिंक हेले सौभाग्य प्राप्ति जोग सृष्टि होइथाय। पश्चिम दिग को गमन काले छिंक हेले समस्त प्रकार लाभ होइथाय। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले सर्वलाभ जोग और बंधु सुख प्राप्ति होइथाय। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले घात प्रतिघातर आशंका रही थाए। तेणु एही समय रे बाहर को जिबा अनुचित। मंगलवार दिन पूर्व दिग को गला बेले छिंक हेले सुख और सौभाग्य प्राप्ति होबार संभावना रही थाए। पश्चिम दिग को गला बेले छिंक हेले से दिन आघात जोग रही बोली जानिबे। तेणु मंगलवार दिन छिंक हेले घर बाहर को जातु नहीं। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले सौभाग्य प्राप्ति होइथाय। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले समस्त कार्य सुखकर होइथाय। बुधवार दिन पूर्व दिग को गला बेले छिंक हेले सेही दिगरे धन हानिर सूचना मिलिथाय। पश्चिम दिग को गमन काले छिंक हेले कली झगड़ा मारपीट होबार अनेक आशंका रही थाए। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले बंधु जोग अथवा बंधुଙ୍କ द्वारा कार्यसिद्धि होबार अनेक संभावना रही थाए। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले सबु क्षेत्र में शुभ होइथाय। गुरुवार दिन पूर्व दिग को गमन काले छिंक हेले शत्रु पराजयर सूचना मिलिथाय। पश्चिम दिग को गमन काले छिंक हेले समस्त कार्य शुभ होइथाय। सर्व बाधा निवारण होइथाय। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले अଯଥା व्यय कार्य बाधा सृष्टि होबार अनेक प्रकार संभावना रही थाए। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले कार्यसिद्धि विलंब होता है। शुक्रवार दिन पूर्व किंबा पश्चिम दिग को गमन काल रे जदि छिंक होता है ताहले समस्त कार्य शुभ और लाभ होता है। उत्तर दिग को गमन काल रे छिंक हेले धन क्षय होबार अनेक संभावना रही थाए और दक्षिण दिग को गमन काल रे छिंक हेले सौभाग्य प्राप्ति होता है। शनिवार दिन पूर्व दिग को गमन काले छिंक हेले अर्थहानिर सूचना मिलता है। पश्चिम दिग को गमन काले छिंक हेले सर्व कार्य बाधा सृष्टि होगा सह अଯଥା व्यय होबार संभावना रही थाए। उत्तर दिग को गमन काले छिंक हेले सर्व सौभाग्य प्राप्ति होता है एवं सर्व कार्य सिद्धि होबार संभावना रही थाए। दक्षिण दिग को गमन काले छिंक हेले अर्थहानि और शरीर पीड़ा कष्ट भोगिबाकू पड़ी थाए। दर्शक बंधु आज कोरोना समय रे छिंक केते शुभदायक ताहा आपनकू ठीक भाबे जणाथिबो निश्चय। तेणु जेते संभव घरे रुहंतु, सबु बेले मास्क व्यवहार करंतु, बिना कारण रे घरु केबे बाहर को जांतु नहीं, सुस्थ रुहंतु और निजे सुरक्षित भी रुहंतु।
किंतु शेषरे एतिकी कहिबी शास्त्र रे वर्णित कौनसी कथा केबे मिछ होई न थाए। सबुरी पछरे किछि ना किछि कारण निश्चित भाबरे रही थाए। तेणु एहाकु मानि चलिबा द्वारा निश्चय भावे आपण जीवन रे उन्नति करि परिबे। दर्शक बंधु आज भिडियोटी आपको केमिति लागिला हमकु कमेंट करी निश्चित भाबरे जणाइबे। जदि भिडियोटी भलो लागि थाए तो लाइक आ शेयर करने को जमा भी भूलिबे नै। एही भली नुआ नुआ भिडियो देखिया पई चाहुतिले आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करने को मध्य भूलंतु नै। जदि आपण कोनोसी विषय जानिबा पई इच्छुक अछंती ताले हमकु कमेंट करी जणाइले आमे निश्चित से विषय भिडियो प्रस्तुत करी आपनकु देखिया पई चेष्टा करिबो। ज्योतिष शास्त्र, वास्तुशास्त्र, अंकशास्त्र अनुसार आपण जीवन में आसुवा प्रत्येक समस्या समाधान करने को चाहूले आपण आमको तले दि जाइथिबा नंबर रे निश्चित भावे जोगाजोग करतु। आज विदाय नौची, नमस्कार।